दोस्तों, क्या आप जानते हैं अमेजन वर्षावन न सिर्फ पृथ्वी का सबसे बड़ा वर्षावन है, बल्कि इसमें कई अनसुलझे रहस्य भी छिपे हैं। इस विशाल जंगल के भीतर ऐसी प्रजातियां पाई जाती है जिनके बारे में आज भी वैज्ञानिक पूरी जानकारी नहीं जुटा पाए हैं। यहाँ गहरी और घनी झीलों में कुछ ऐसे जीव रहते हैं जो शायद दुनिया में कहीं और न हो। अमेजन नदी अज्ञात इलाके अब तक मानव पहुंच से दूर रहे हैं और हो सकता है यहाँ अब भी कुछ अदृश्य और रहस्यमय प्राणी छिपे हो। इस रहस्य में जंगल की सुंदरता और रहस्य इसके संरक्षण की आवश्यकता को और बढ़ा देते हैं, क्योंकि यह हमारे लिए एक अनमोल खजाना है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें।